दिखाया था ये गेहूँ थोड़े ठीक थे, अभी पानी बढ़ गया है दोबारा से। और ये देखिए आप, ये देखिए खेतों के बीच से पानी निकल रहा है, क्योंकि ऊपर गांव से जो पानी आता है वो यहाँ ऊपर निकलता है खेत में, और इसने अपना पानी ने रास्ता बना लिया है। ये देखिए खेत के बीच से कटिंग करके निकल गया। ये सुबह था नहीं, अभी थोड़ी देर पहले हल्की बारिश हुई और ये जो है कंटिन्यू हो रहा है। देखिए रास्ते में तो चलो कम है, रास्ते से भी आ रहा है थोड़ा थोड़ा, लेकिन पूरा पानी जो है ये देखिए खेतों के बीच से निकल रहा है। ये मटर वगैरह के बीच बीच से निकल रहा है ये पानी, और खेतों में भर गया है पानी दोबारा से। हल्की सी बारिश हुई है अभी, ये इसमें ही पानी भर गया। और ये देखिए खेत के बीच से इस पानी ने जो अपना रास्ता निकाल लिया है।